दोस्तों नमस्कार। सबसे पहले आपको बता देता हूँ इस मोबाइल फोन का नाम क्या है। दोस्तों इस मोबाइल का नाम है यूको न्यू 9 5G फोन, जो कि दोस्तों इंडिया में जल्द ही लॉन्च होने वाला है। वहीं दोस्तों इसमें आपको 12 GB रैम मिलेगा, जो कि बहुत अच्छा है। दोस्तों आप अपने स्मार्टफोन में कितना भी स्टोरेज में कुछ भी आप डाउनलोड करके रख सकते हैं, आपका स्मार्टफोन जल्दी हैंग नहीं करेगा। वहीं दोस्तों डिस्प्ले का बात करता हूँ तो 6.78 इंच आपको डिस्प्ले मिलेगा, जो की गोरिल्ला ग्लास आएगा दोस्तों। वहीं दोस्तों रियल कैमरा का बात करता हूँ तो 50 MP वाइड एंगल प्राइमरी कैमरा, 8 MP अल्ट्रा वाइड एंगल कैमरा, एलडी फ्लैश लाइट, फुल HD 30fps वीडियो रिकॉर्डिंग, यानी कि दोस्तों आप रियल कैमरे से एकदम फुल HD वीडियो रिकॉर्डिंग शूट कर सकते हैं और फोटो वगैरह खींच सकते हैं। फ्रंट कैमरा का बात करता हूं तो 16 MP वाइड एंगल लेंस, यानी कि दोस्तों आप सामने वाले कैमरे से फोटो वगैरह खींच सकते हैं। बहुत खूबसूरत आने वाला है दोस्तों फोटो। वहीं बैटरी का बात करता हूँ तो 5160 mAh की आपको बैटरी मिलेगा, जो की दोस्तों बैटरी थोड़ा हाई क्वालिटी का आपको देखने को मिलेगा। सिम का बात करता हूँ तो डबल सिम कार्ड लगेगा, जो कि दोस्तों सिम कार्ड आप 5G लगा सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं आने वाला है। वहीं इसमें आपको दोस्तों 128 GB इंटरनल स्टोरेज मिलेगा, जो कि आप अपने मेमोरी फाइल में कितना भी स्टोरेज में पिक्चर वगैरह वीडियो वगैरह डाउनलोड करके रख सकते हैं। आपका मेमोरी फाइल जल्दी फुल नहीं होने वाला है दोस्तों मोबाइल फोन 29 मई 2024 को इंडिया में लॉन्च हो जाएगा। MRP की बात करता हूँ 26,890 रुपए में आपको मिलेगा। तो जाइए दोस्तों आप अच्छे से परचेस कीजिए। तो चलो तब तक के लिए बाय, गुड नाइट, जय हिंद, वंदे मातरम।